एक घना जंगल था। वह जंगल बहुत सुंदर था लेकिन घना था, जिसमें टूनी नाम की एक चिड़िया रहती थी। टूनी चिड़िया अपने बच्चों के साथ वहाँ रहती थी। वह रोज़ बच्चों के लिए खाना लेने जाया करती थी। और उसे खाना ढूंढने में समय लगता था। एक दिन चिड़िया ने सोचा, अरे मैं जल्दी से खाना लेकर घर चलती हूँ। मेरे बच्चे परेशान हो रहे होंगे और भूखे भी होंगे। चिड़िया जल्दी से खाना लेकर घोंसले की ओर उड़ती है। वह घोंसले पर पहुंचकर अपने बच्चों से कहती है, बच्चों देखो, मैं तुम्हारे लिए खाना लेकर आई हूँ। बच्चे टूनी को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। टूनी, चिड़िया और बच्चे बातें कर रहे होते हैं कि अचानक से बहुत तेज बारिश होने लगती है और बच्चे और चिड़िया भीगने लगते हैं। बच्चे कहते हैं, माँ हमें बहुत ठंड लग रही है। चिड़िया बहुत परेशान हो जाती है और कहती है, हे भगवान, आप हमारे ऊपर इतना जुल्म क्यों कर रहे हैं। इतने में भगवान का शिवलिंग वहाँ प्रकट होता है और उससे आवाज़ आती है, टूनी चिड़िया तुम घबराओ मत, मैं तो तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों की परीक्षा ले रहा था। तुम लोग इसमें सफल हो गए। इतना कहकर वह शिवलिंग गायब हो गया और बारिश भी बंद हो गई। बारिश बंद होने के बाद टूनी चिड़िया और उसके बच्चे बहुत खुश हो गए।